Okay, so now we are going to start a snap interview of mathematics for Kamal. And this Kamal has got interview call from Master of Management IIC Bengaluru. So Kamal, why do you want to join this Master of Management program? So basically, I have a main specific two reason for joining the Masters in Management in IIC. First, sir, because I have done my summer internship project in Vardhman Textile, where I assigned a project is basically based on the inferential statistics. To study the variance of the finished fabric supply versus customer protocol. In this, basically, I need to calculate the lot-wise variance and trolley-wise variance by using the t-test distribution and check the quality of the fabric, whether the quality of the fabric is consistent or not. And sir, when I more research about the curriculum about the IIC, I find myself to be more motivated that because this course curriculum is basically based on the business analytics, microeconomics, and the job which I got after the 90 after learning this course is basically more inclined to the data scientist. That's why, sir, this motivates me to join this course. Okay, you use a term inferential statistics. Yes, sir. So can you explain it? What do you understand by inferential statistics? Yes, sir. Sir, inferential statistics basically means that from the complete population, I need to test the sample. Suppose, sir, if we have a 5 lakh meter of the fabric. So 5 lakh meter of the fabric, we not test in a one single way. So what can I do? We can take a sample for it. We can take a sample based on the specimen size, based on the test that we're going to perform. So we, from the sample data, we analyze the population mean. So that is the inferential statistics. Let us suppose that, sir, if we want, let us suppose that if we an exit poll. So exit poll that is released by the different channels, different news channels. So what is that? In exit poll, so the news channel will need to test the complete population. Have you studied hypothesis testing? Yes, sir. Okay, tell me that. Sir, hypothesis testing, we basically assume the hypothesis that whether there is a significant difference between the population mean and the sample mean or not. In hypothesis testing, basically we assume the two hypotheses. First is null hypothesis and second is alternative hypothesis. In null hypothesis, basically if we assume that, let us suppose that if the coin is fair or not. So my null hypothesis will be coin is fair, and in alternative hypothesis will be coin is not fair. So these are the two assumptions, and then we perform a several kind of test in hypothesis testing, like jet test, so, F test. What are different types of error we study in this testing? So basically we have two types of error, type 1 error and type 2 error. Okay, so type 1 error is what? Sir, actually I'm not confident in type 1 and type 2 error, but if you give me a chance then I can try for it. Yes. Sir, type 1 error is the error in which we null hypothesis and accept the false statement. But in type 2 error, we reject the false hypothesis and accept the null hypothesis. Okay. Acha, aapne kabhi confusion matrix suna hai? No, sir. This I cannot understand. No. Okay. Normal distribution ke bare mein batao. Sir, normal distribution curve, basically we can call it as a Gaussian distribution. Our random variable X is said to be a normally distributed only when if the probability density function is stated as F of X equals to 1 upon sigma root over 2 pi e to the power minus 1 upon 2 X minus mu over sigma ka whole square. So this is the normally distribution, and a curve is said to be a normally distributed if follow this kind of normal random variable where so in the normal distribution parameters kya hote hain isme, kya kya parameters use karte hain isme? Sir, basically we have two types of parameter. First is standard deviation and mu is a mean. So for converting the normal random variable into standard normal random variable, we can assume the mu equal to 0 and sigma equal to 1. Acha, ye normal distribution curve hai? Yes, sir. So ye random variable hoga x axis pe ya frequency hoti hai, probability hoti hai yahan pe? सर, x एक्सेस में तो सब मीन होता है। नहीं, x एक्सेस पे किसको प्लॉट करते हैं हम?
यहाँ पे जो लिखेंगे क्वांटिटी वो क्या लिखेंगे इस जगह पे बताओ यहाँ पे सर सर स्टैंडर्ड डेविएशन स्टैंडर्ड डेविएशन और वाई एक्सिस पे मान ले वाई एक्सिस है ये यहाँ पे क्या लिखते हैं म्यू माइनस सिग्मा म्यू प्लस सिग्मा सॉरी सर आई एम नॉट एबल टू रिकॉल राइट नाउ आपको यही नहीं पता हॉरिजेंटल एक्सिस और वर्टिकल एक्सिस पे क्या क्वांटिटी रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में आपको कैसे पता होगा फिर सर इन इन एक्स एक्सिस वी रिप्रेजेंटेड द स्टैंडर्ड डेविएशन एंड इन इन वाई एक्सिस वी रिप्रेजेंटेड अ मीन ताजा ताजा पढ़ के आए हो क्या कच्चा कच्चा नहीं सर वो देखा नहीं था अच्छा ये बताओ आजकल एक बहुत ही फेमस फंक्शन है ये e की पावर x अपॉन 1 प्लस e की पावर x सुना है इसके बारे में यस सर इसका बहुत कॉमन है यस सर क्या है इसका नाम बना सकते हो इसको ग्राफिकली प्लॉट कर सकते हो सॉरी सर अच्छा चलो एक मैट्रिक्स है ये 2x2 का मैट्रिक्स हमने लिया माइनस टू टू एट माइनस टू ठीक है yes, इसकी आइगन वैल्यूज कंप्यूट करके बताओ जरा क्या होंगी सर सर माइनस फोर प्लस माइनस रूट ओवर 54 डिवाइडेड बाय टू फिर से बोलो सर फर्स्ट आइगन वैल्यू इज टू एंड सेकंड आइगन वैल्यू इज माइनस सिक्स तो पहले तो कुछ और आंसर बताया था आपने अभी सर वो रूट ओवर 64 बाहर निकालेंगे तो 8 होगा तो रूट ओवर 54 देखिए अच्छा आइगन वेक्टर बता सकते हो इसका हाँ सर कॉरेस्पॉन्डिंग टू टू हाँ सर बताओ सर इट इज टू अपॉन वन मतलब सर के टाइम्स ऑफ वेक्टर टू और वन सर इसमें टू और वन यस सर अच्छा के की जगह रूट टू लिख दूं क्या क्या सही है लिख सकता हूं ऐसे में ये आइगन वेक्टर हो सकता है हाँ सर हो सकता है ओके बिकॉज के कैन बी एनी क्वांटिटी इट कुड बी कॉन्स्टेंट वैल्यू चलो अच्छा ये बताओ यस सर ए और बी जो हैं यस सर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं दो यस सर ठीक है तो ए इंटरसेक्शन बी इक्वल टू क्या होगा तो जीरो होगा जीरो होगा यस सर
अच्छा ये बताओ, हमारे पास ए बी बी सी ठीक है, डी ई, ये 5 लेटर्स हैं, धीमे करो। यस सर, इसमें से अभी हमें एक लेटर चूज करना है ठीक यस सर, है। और ये मतलब ऐसा समझो कि प्लास्टिक के लेटर्स बने हुए रखे हैं आपके सामने ना, ऐसे ये प्लास्टिक के अलग अलग लेटर्स लिख बने हुए रखे हैं, यस सर, ए बी बी ऐसे करके ठीक है। इसमें से 5 आपको कितने हैं, ये 6 है ना, हाँ 5, इसमें से आपको एक लेटर चूज करना है, तो वो लेटर बी होगा, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी? सर इसमें ये जो हमारे पास है इसमें से हम लोगों को बी चूज करना है, हाँ उसकी प्रोबेबिलिटी सर, टोटल नंबर ऑफ आउटकम विल बी 6 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल विच इज 360, एंड एंड आई नीड टू चूज दी बी। तो सर टू अपॉन 360, और क्या पढ़ के आए हो तुम इसके अलावा मैथमेटिक्स में? सर प्रोबेबिलिटी, स्टैटिस्टिक्स और लीनियर एलजेब्रा सर। हाँ अच्छा, मीन मीडियन मोड के बारे में सुना है? सर, इनमें एक इंपेरिकल रिलेशन होता है, यस सर, क्या होता है वो? सर 3 टाइम्स ऑफ मीन माइनस 2 टाइम्स ऑफ मोड। 3 टाइम्स ऑफ मीन -2 टाइम्स ऑफ मोड, बस ये। यस सर, हम्म, यस सर, ये कौन सा रिलेशन हुआ? सॉरी सर, मीडियन कहाँ है इसमें? सर मीडियन इक्वल टू मीन इक्वल टू 3 टाइम्स ऑफ मीडियन माइनस 2 टाइम्स ऑफ मोड। सर सर एक्चुअली आई एम नॉट एबल टू रिकॉल राइट नाउ। पढ़ा है ना वैसे? यस सर, चलो ठीक है, फीडबैक दे दूं आपको। यस सर, एक तो ये रिलेशन रिवाइज करो, स्टैटिस्टिक्स पढ़ के आए हो तो यस सर, ठीक है ना। ये होता है 3 इंटू मीन माइनस मीडियन ओ और इक्वल टू में मीन माइनस मोड, ऐसे याद कर सकते हो इसको, या रीअरेंज भी कर सकते हो। अब तुम यहाँ पे जो तुमने बनाया है अभी ऊपर 3 मीन माइनस 2 मोड, इक्वल टू में तुमने कोई लिखा ही नहीं है, तो इसको 3 मीन करोगे यहाँ से, और -1 मीन ये वाला है ठीक है ना, और उसके बाद माइनस क्या करोगे, 3 मीडियन, तो इक्वल टू क्या आ रहा है, मोड आ रहा है माइनस का, तो यहां से मोड इक्वल टू क्या करोगे, 3 इंटू मीडियन माइनस 2 इंटू मीन, 3 इंटू मोड तो मीन। ये मोड होगा ना ठीक है। मोड 3 मीडियन माइनस 2, 3 मीडियन इक्वल टू 3 मीडियन माइनस 2 मीन, यस सर, और यहाँ पे अरे 5 हमारे पास लेटर हैं, 5 और दो दो एक जैसे हैं, बी और बी, तो 2 अपॉन 5 प्रोबेबिलिटी होगी, इसमें क्या दिक्कत है? बी के चांस ज्यादा है ना, क्योंकि 2 बार रखा हुआ है, यस सर, तो सर 5 कैसे आया सर? सिक्स सॉरी सिक्स
छह है ना टोटल, 1 2 3 4 5 6 छह लेटर हमारे पास हैं, तो टोटल पॉसिबल आउटकम छह हो गई। यस सर। उसमें से दो एक जैसे बी हैं, दो इसके फेवर में दो दो लेटर हैं, तो 2/6। सर एक्चुअली जो जैसे मैंने परमुटेशन इसमें लगाया था कि हमारे परमुटेशन पास... क्यों लगा रहे हो यार, छह लेटर हमारे सामने है, मैंने क्या कहा एक उठाना है वो बी निकलेगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बताओ, परमुटेशन का क्या काम इसमें। यस सर, मैंने रीअरेंज कर दिया एक्चुअली इसको। और ए और बी अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं तो ए इंटरसेक्शन बी जीरो बोलोगे तो वहीं पर गाल पे लगेगा चपत, इंटरव्यू में प्रोफेसर मारेगा वहीं पे तो गुस्सा होके, ये जीरो नहीं होगा फाइव होगा, फाइव समझ गए। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटरसेक्शन बी निकालोगे वो जीरो आएगा, क्योंकि नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन फाइव क्या होता है जीरो, एंड ए इंटरसेक्शन बी इक्वल टू जीरो होगा। ए इंटरसेक्शन बी तो नल सेट बनेगा ना फाइव, तो फाइव और जीरो सेम चीज है कि अलग अलग है। अलग अलग। फिर पढ़ा हुआ तो है तुमने सारा कुछ, तो बिना घबराहट के आराम के साथ में सोच के आंसर करो थोड़ा सही। सर क्योंकि सर मेरा ये पहला स्नैप इंटरव्यू तो मैं थोड़ा ज्यादा घबरा गया था। हाँ तो घबराना नहीं है, कोई ऐसी बात थोड़ी है वहाँ पे, वो तो मैं मजाक कर रहा हूँ, ऐसे तो कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, वो प्यार से सपोर्ट करते हैं सब, समझे। बताने में भी सर मेरे को बड़ा डर लग रहा था। आइगन वैल्यूज ठीक है, 2 और -6 तुमने सी कंप्यूट करी है, आइगन वेक्टर को वेरीफाई करके देख लेते हैं, -2 2 8 -2 है ना, और आपने बताया है 2 1 तो -4 + 2 और ये हो गया 16 -2 तो -2 और 16, ये तो गलत आ रहा है भाई, ये आइगन वेक्टर तो तुम्हारा गलत है, दोबारा कंप्यूट करना है घर पे। ओके सर। अब ये e की पावर x अपॉन 1 + e की पावर x ना, ये सिग्मोइड फंक्शन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, लॉजिस्टिक रिग्रेशन इसी के ऊपर बेस्ड है। सिग्मोइड हाँ, ये पूछा जा सकता है वहां पे सिग्मोइड फंक्शन। इसका ग्राफ याद कर लेना, मैंने भी क्लास ली तो थी, तुम्हें पढ़ाया था, तुम आई नहीं उसमें। उसे कब कब सर, अभी अभी कुछ दिन पहले ली थी। तुम कौन से ग्रुप पे हो, अदर ब्रांचेस में हो ना? यस सर। हाँ ये ग्राफ बनता है इस तरीके का, इसका 0 और 1 के बीच में रहता है ये 1/2 है, यहाँ पे टच नहीं करेगा इसको, इधर भी ना इधर करेगा, ठीक है ना। जी सर। सर ये क्लासेस सर कौन कहाँ पे सर जा करके लेने सर, ये रिकॉर्डिंग पैनल पे मिल जाएगी तुम्हें वहीं पे, इसकी रिकॉर्डिंग भी पड़ी होगी। जी सर देख लेना ढूंढ के अपने उसमें कंटेंट सेक्टर में। जी सर ठीक है। क्लासेस फॉर रिटन एग्जाम जहाँ उसमें नहीं, इसके मैथ्स के नाम से डली होगी, मैथ्स सर उसमें सर डली थी, उसमें उसमें ग्राफ को ग्राफ वाले सर उसमें। हाँ तो ग्राफ भी तो सिखाए हैं, इसका ग्राफ सिखाया वहाँ पे, उसको देखा तुमने लेक्चर को? ये सर मैंने लेक्चर देखा था, लेकिन मैंने स्टार्टिंग सर 4 लेक्चर देखे थे। नहीं नहीं एक नया भी डला होगा कल ही लेक्चर एक। अच्छा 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 नहीं देखा था। और यहाँ पे भी तुम्हें यार ये नहीं पता है कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे रैंडम वेरिएबल खुद होता है एक्स, और यहाँ पे प्रोबेबिलिटी होती है उस वैल्यू को अज्यूम करने की प्रोबेबिलिटी। सर एक्चुअली मैं वो म्यू माइनस सिग्मा प्लस सिग्मा समझने बैठा समझ गया बेटा। और यहाँ पे रैंडम वेरिएबल एक्स की वैल्यू यहाँ पे मीन होती है, मीन के बराबर, इधर कुछ और वैल्यू होगी इधर कुछ और होगी, जहां पे मैक्सिमा आता है वहां पे रैंडम वेरिएबल की वैल्यू क्या होती है, मीन के बराबर होती है, जो एवरेज वैल्यू आएगी ना इसकी एक्स की उस वो यहाँ पे आती है जहाँ पे मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी, मतलब रैंडम वेरिएबल अपनी मीन वैल्यू को अज्यूम, सबसे ज्यादा चांस होते हैं उसको अज्यूम करने के। यस सर समझ गए। तो ये टाइप वन एरर टाइप टू एरर भी पढ़ो। यस सर ठीक है, इसको ध्यान से पढ़ो, ये अगर तुम बताओगे तो इन्फ्रेंशियल तुमने बोला शुरू में ही हाइपोथेसिस टेस्टिंग, तो इसके ऊपर जा सकते हैं वो डिटेल में इसको रिवाइज कर लो अच्छे तरीके से एक बार वापस। यस सर। जो डायग्राम बनाते हैं ना हम, एच नॉट रिजेक्टेड या एक्सेप्टेड, ट्रू और फॉल्स। यस सर समझे ना, ट्रू है या फॉल्स है, और यहाँ पे रिजेक्टेड या एक्सेप्टेड ऐसे करके।
टाइप वन एरर कहाँ पे बनती है, टाइप टू एरर कहाँ पे बनती है, अल्फा बीटा से किसको रिप्रेजेंट करते हैं, थोड़ा पढ़ो इसको, ठीक है? यस सर। कॉन्फिडेंस इंटरवल क्या होता है उसको सुनो, ध्यान से पढ़ो कॉन्फिडेंस इंटरवल के बारे में। चलो ओके ओके सर, तो आपको आइडिया लग गया ना कि सारी चीजें तुम्हें लगेगा कि पता है लेकिन फिर भी इंटरव्यू के टाइम पे गड़बड़ हो सकती है। यस सर। आराम से मतलब कूल माइंड होके सोच के आंसर करो और रिवीजन करो बार बार।